अरे बाप रे, इस मैडम ने मेरा ये क्या बना दिया। अरे यार, ये मैडम मुझे इस लिक्विड में क्यों डुबा रही है। अरे नहीं, इस मैडम ने तो मुझे गरम तेल में डाल दिया। अरे मम्मी रे मम्मी बचाओ, मैं तो इस गरम तेल में रहते रहते पूरा जल गया। अरे वाह, आखिर इस मैडम ने मुझे गरम तेल से बाहर निकाल ही लिया। लेकिन यार, अबे मैडम मुझे अपने हाथ में पकड़े हुए क्यों है। मैं अभी ये जले हुए नूडल्स खा लेती हूँ। अरे नहीं, इस मैडम ने तो मुझे खा लिया।